हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों को ब्रेड पिज़्ज़ा बनाना सिखाऊंगी। ये बच्चे और बड़ों सबको बहुत पसंद आता है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए। और बहुत ही इसे आप क्विकली आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको वो नोटिफाई करेगा। अब आप एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट ले लें, उसमें आप 2 स्लाइस ब्रेड रख दें। अब इसमें आप पिज़्ज़ा की सॉस डालें। मैंने यहाँ वेबा का पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया है। इस पर आप एक चम्मच डाल दें और इसे पूरा अच्छे से स्प्रेड कर लें इवनली पूरे ब्रेड पे। दोनों ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड कर लिया है, ये देखिए मैंने। अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। इसे मैंने यहाँ पे ग्रेट कर रखा था चीज़, उसे अच्छे से आप इसमें पूरा फैला लें। चीज़ को अच्छे से फैलाने के बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। बारीक कटे हुए प्याज डालें आप। इसके ऊपर अच्छे से फैला दें आप चारों तरफ दोनों स्लाइस पे। ये देखिए मैंने प्याज को फैला दिया है। अब इसमें आप बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालें। अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। अब इसमें आप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालें। इसे भी आप अच्छे से चारों तरफ पूरा एक लेयर तैयार कर दें कैप्सिकम की। ये देखिए डाल दिया है। अब मैंने इसमें नमक छिड़का है, आप इस पर नमक स्प्रिंकल कर दें थोड़ा सा। अब इसमें आप ओरिगैनो डालें, थोड़ा थोड़ा ओरिगैनो दोनों स्लाइसेस के ऊपर आप स्प्रिंकल कर दें। ओरिगैनो के बाद आप इसमें फिर से एक चीज़ की लेयर बनाएं। एक इस तरह बहुत ही चीज़ी और बहुत ही टेस्टी ब्रेड पिज़्ज़ा तैयार होता है। एक फिर से लेयर बनाने के बाद चीज़ की आप इसमें चिली फ्लेक्स ऊपर से स्प्रिंकल करें थोड़ा सा, और फिर से आप ओरिगैनो को स्प्रिंकल करें इसके ऊपर। अब आप इसे करीब 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव करने के लिए छोड़ दें। ये देखिए मैंने माइक्रोवेव में डाल दिया है। 5 मिनट के लिए आप इसे सिर्फ माइक्रोवेव करें। सिर्फ 5 मिनट में पिज़्ज़ा एकदम तैयार हो जाएगा। ये देखिए 5 मिनट बाद ब्रेड पिज़्ज़ा एकदम तैयार है। आप इसे बीच से इस तरह काट लें और गरम गरम सर्व करें। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो पे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।